देख, इस घर में मेरी चलेगी, करूंगा दूसरी शादी, रोक लेगी तू मुझे? वो लड़की मुझे पसंद है, समझी? मेरे होते हुए दूसरी शादी मैं। हाँ, अभी ईशान अली नई शादी करेगा। बहुत ज्यादा गर्मी आ गई है इसमें। कंटेंट के नाम पे यूट्यूब पर रखता रहेगा और हम रोस्ट करते रहेंगे। कौन है ये लोग? क्या करेगी? क्या करेगी तू? मैं आपकी शिकायत करूंगी। किससे शिकायत करेगी, किससे? वाह ईशान अली दूसरों से ज्ञान फैलता है, दूसरे खोदे तो गड्ढा और खुद खोदे तो कुआं। वाह भाई, अब यही देखने को रह गया था। पिछली बार तुमने इतना आगा है क्रिंज के रूप में, सारा यूट्यूब ही गंदा हो चुका है। अगर अच्छा कंटेंट ना मिले तो 1-2 दिन का रेस्ट ले लिया करो, अच्छा कंटेंट सोच के बनाया करो।